टू हियर पॉइंट ऑफ व्यू ऑफ बोथ साइड्स। अब उसके बाद अब मैं सिर्फ यही आपसे गुजारिश करूँगा, मुझे व्यूज देने पड़ेंगे हाउस के, और उसके ऊपर आप जो रूल्स प्रोसीजर्स प्रैक्टिसेस के मुताबिक यू कैन रिएक्ट, बट इन डिसेंसी ऐसी ना हो जिससे रिफ्लेक्ट हो हाउस की पोजीशन में। थैंक यू वेरी मच। आई गिव द प्लीज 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 आफ्टर द लीडर ऑफ द ऑपोजिशन, ना वो खुद बढ़ा लेंगे, बस प्लीज लॉ मिनिस्टर। I beg to move that the bill to amend the State-Owned Enterprises Governance and Operations Act 2023, the State-Owned Enterprises Governance and Operations Amendment Bill 2024, as reported by the Standing Committee, be taken into consideration at once. Those who are in favor of the motion may say aye. Aye. Those against the motion may say no. I think the ayes have it. The ayes have it. The motion is adopted unanimously. Before the second reading, we may now take up the second reading of the bill, that is clause by clause consideration of the bill clause 2 to 4. There is no amendment in the clause 2, 4, so I will put these clauses as one question. The question is that clauses 2 to 4 do form part of the bill. Those who are in favor of it may say aye. Those against it may say no. I think the ayes have it. The ayes have it. The clause 2 to 4 stand part of the bill. We may now take up the clause 1, the preamble of the title of the bill. The question, leader of the opposition, the question is that clause 1, the preamble and the title of do stand part of the bill. Those who are in favor of it may say aye. Those against it may say no. I think the ayes have it. The ayes have it. The clause 1, preamble of the title stand part of the bill. Order number 4. बहुत शुक्रिया सर। रोका सर इसलिए था शिपली फराज साहब को कि उन्होंने कहा कि वज़ीर कानून का कोई ज़ौक नहीं है शायरी में, तो समझ नहीं आया कि इन्होंने बात की थी गाहक की और खरीदार की। पोटेंशियल हमने बहुत है, कुछ कमजोरियां हैं इधर से भी उधर से भी। उस पर शेर ये था कि हम अपने अहद के यूसुफ जरूर हैं, लेकिन कुएं में कैद हैं, बाजार तक नहीं पहुंचे। तो बाजार तक जाने दें, बाजार तक जाने दें। सर आई बेग टू मूव दैट द बिल टू अमेंड द स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेस गवर्नेंस एंड ऑपरेशंस एक्ट 2023, द स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेस गवर्नेंस एंड ऑपरेशंस अमेंडमेंट बिल 2024 बी पास्ड। It has been moved that the bill to amend the State-Owned Enterprises Governance and Operations Act 2023, the State-Owned Enterprises Governance and Operations Amendment Bill 2024 be passed. Those who are in favor of the motion may say aye. Those against it may say no. I think the ayes have it. The ayes have it. And the motion is adopted and bill stands passed. Unanimously. Thank you. Calling attention notice, that is the name of Senator Falak Naz. You were not well. You requested that I should defer. Do you want to continue? Falak. Sir, I feel quite embarrassed every time I'm here in the floor of the house where there are electricity related, the customer को lack of service की वजह से जो issues हैं, मैं उसकी तमाम honorable members से भी और वैसे भी जो हमारे clients हैं, चाहे वो politicians हों या ना हों, उसे भी जी माजरत है। जब तक हमारे systems improve नहीं होते कि ये बदकिस्मती सी एक जंग लगा हुआ है पूरे system में, जिसको हम war footing के ऊपर improvement ही, जो distribution company के boards के मामला अभी आपके सामने discuss हुए, मकबरा जहांगीर के इर्द गिर्द 16 अदद बुलंदियां खूबसूरत क्यारियां बनी हुई, छोटियां टाइलों बने हुए फुटपाथ के दरमियान
आदि गुजर जावांगे कस्टमर केयर कैंडल से मैं कहता हूं ये तमाम चेंजेस हम मकबरा जहांगीर लेके आने के लिए कोशिश के आबाद के बाग के अंदर पुख्ता सड़कों पर जो एफर्ट किया है वो इंशाल्लाह हम लेके आएंगे आलीशान बाग खयाबान वारियां तलाक आ रास्ते ते बुलंद पुख्ता चार दीवारी दे विच एक बड़ा दरवाजा है प्रोजेक्ट है जिसकी कुल कैपेसिटी पानी से पैदा होने वाली बिजली की 108 मेगावाट है और वो 108 मेगावाट का जो प्रोजेक्ट है वो उनका एक पीईडीओ पेडो के नाम से एक इदारा है वो उसको संभालता है और जो वापडा का महकमा है वो उसमें उसको ऑपरेट करता है जी सर नहीं सर दिस इज ओन्ड बाय जी वापडा नॉट बाय पेस्को तो जो वापडा है उसने पिछले ये जिस तीन 36 घंटे की बात फरमा रही है ऑनरेबल मेंबर साहिबा इसमें वो हाइड्रो पावर का प्रोजेक्ट स्टॉप्ड ऑपरेटिंग इन देयर वाज सम फॉल्ट और वहां से बिजली पैदा नहीं हो रही थी इसी असना में मार्च 2024 में जो पेस्को और आपके नेशनल ग्रिड को लाइन कनेक्ट करती है चित्राल के साथ उसके अंदर फॉल्ट आया और उसके कुछ पोल्स थे जो गिरे ये लाइन वापडा ने और वापडा ही इस लाइन को ऑपरेट कर रहा है ये मैं नहीं कह रहा कि वापडा क्योंकि मेरी वजारत का हिस्सा नहीं है इसलिए मैं किसी और के ऊपर इल्जाम नहीं लगा रहा लेकिन ये एक टेक्निकल इशू था ये इशू जब इस हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट के अंदर बिजली कम पैदा होती है तो फिर नेशनल ग्रिड से बिजली फीड की जाती है और पूरे चित्राल की रिक्वायरमेंट पूरी होती है तो जितना भी कॉम्प्लीमेंट्री जो ये लोग खुद बिजली पैदा नहीं कर रहे होते वो फिर एंटर होती है इनटू द सिस्टम उस सिस्टम को जो कनेक्टिविटी है वो खराब है वो आज मेरी जो कल 7 बजे आपके फ्लोर आपके हाउस से हमें ये बात कन्वे हुई तो जब मैंने उसका सारा पूछा तो उसमें यही जाहिर हुआ कि तकरीबन इसमें 2-1 और हफ्ते लगेंगे उस नेशनल कनेक्टिविटी को फॉर्म होते हुए क्योंकि वो मुश्किल इलाके के अंदर पोल्स हैं लेकिन इस वक्त बिजली बहाल हो चुकी हुई है फ्रॉम द हाइड्रो प्रोजेक्ट इटसेल्फ और उसकी उसकी जैसी कई कुछ एरियाज के अंदर हुई है और कुछ एरियाज के अंदर नहीं हुई जहां से फीड हो सकती है तो हम इसको वॉर फुटिंग के ऊपर देख रहे हैं और मैं अगले 2-4 घंटे के अंदर क्योंकि कल शाम से अभी तक हमें बहुत ज़्यादा तफसील में जाने का मौका नहीं मिला तो मैं आज ही इस सेशन के बाद जाके इस इशू को टेक अप करके और ऑनरेबल मेंबर साहिबा को विद इन 1 आवर आई विल प्रोवाइड हर अ कंप्लीट रिपोर्ट और ये भी बताऊंगा कि कौन कौन से एरियाज के अंदर कब कब बिजली बहाल हो सकेगी इंशाल्लाह गाज़ा के ऊपर हुकूमत का बड़ा क्लियर मौकफ था है और इंशाल्लाह रहेगा हमने कोई फोरम स्पेयर नहीं किया वो ऑर्गेनाइजेशन ऑफ जो हमारी चेयरमैन मैं अर्ज कर रहा था कि गाज़ा की जो तकलीफ है और जो हमारे बहन भाई 37,000 के करीब रिपोर्टेडली शहीद हो चुके हैं और उसमें बहुत बड़ी अक्सरियत ख़वातीन और बच्चों की है और फिर इसी तरह 80,000 के करीब बड़े सीरियसली इंजर्ड हैं और करीबन 2 मिलियन 20 लाख से ज़्यादा लोग बेघर हो चुके हैं तो इस हकूमत ने एक कंसिस्टेंट सपोर्ट उनकी उनके लिए एक यानी एफर्ट शुरू की हुई है सबसे पहले हमने OIC जो कि गैम्बिया में हुई इस्लामी ममालिक की जो ऑर्गेनाइजेशन है उसमें भरपूर आवाज़ उठाई फिर उसके बाद हमने जो काउंसिल ऑफ फॉरेन मिनिस्टर D8 की मीटिंग इस्तांबुल में हुई उस पर हमने भरपूर आवाज़ उठाई अल्हम्दुलिल्लाह और इसके साथ साथ अम्मान में जो कि किंग ऑफ जॉर्डन और प्रेसिडेंट ऑफ इजिप्ट और यूनाइटेड नेशन के सेक्रेटरी जनरल ने गाज़ा के इशू पे जो एक 65 मुल्कों को इनवाइट करके एक समिट टाइप किया तो इन हर फोरम के ऊपर हमने हमारी पाकिस्तान के बयाब पे एक तो पाकिस्तानियों की तरफ से और मुल्क की तरफ से एक क्लियर डिमांड है कि जी ये जो
बर्बरियत और जो इसराइल जो कुछ कर रहा है गाजा में, इसको फौरी तौर पे बंद होना चाहिए। जो जो ह्यूमैनिटेरियन एड है जो गाजा के लिए, उसको फ्री फ्लो मिलनी चाहिए। हम खुद पाकिस्तान की तरफ से 9 कंसाइनमेंट भेज चुके हैं। पहले ये कंसाइनमेंट्स इजिप्ट के जरिए जा रही थी, और चूंकि जॉर्डन का जो रूट है वो रिलेटिवली बेहतर है, तो अब वहाँ से रीसेंट कंसाइनमेंट्स जॉर्डन के जरिए जा रही हैं। तीसरी हमारी डिमांड ये है कि जी इसराइल के खिलाफ वॉर क्राइम्स के हवाले से यानी इंटरनेशनल कोर्ट में प्रोसीडिंग होनी चाहिए, और ये जो जेनोसाइड है हमारे फलस्तीनी बहन भाइयों का, इसको बिल्कुल मुकम्मल तौर पर और इमीडिएट ख़त्म होना चाहिए। तो आपने देखा कि कल जो हमारी मौजूदगी थी अस्ताना में, जो शंघाई जो है कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की जो मीटिंग थी, जिसमें चीनी सदर और रूसी सदर के अलावा जो सेंट्रल एशियन स्टेट्स और दूसरे ममालिक हैं उनके सदूर मौजूद थे, तो पाकिस्तान की नुमाइंदगी करते हुए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने दो टोक अल्फाज में ना सिर्फ सपोर्ट किया गाज़ा को, बल्कि इसराइल की मजम्मत की, और उसके साथ साथ डिमांड की कि जी ये इंटरनेशनल वॉर क्राइम्स के तहत के ये होना चाहिए, एक्शन होना चाहिए, और हमें 1967 से पहले का जो है फलस्तीन और उसके जो बाउंड्रीज हैं और अलकुद्स अलशरीफ उसका जो कैपिटल के साथ, वो हमें पाकिस्तान उसको सपोर्ट करता है। तो एक प्रोसेस में मुझे एज फॉरेन मिनिस्टर इंग्लैंड से कुछ तंजीमें थी, उन्होंने एक यानी हमें एक मसला रेफर किया वजारत खारजा को, और वो ये था कि जो गाज़ा में जो फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स हैं मेडिकल, वो ऑब्वियसली वहाँ हॉस्पिटल तबाह हो चुके हैं, कॉलेजेस बंद हैं, जो तबाही है वहाँ, तो उनको पाकिस्तान किसी तरीके से फैसिलिटेट करे और पाकिस्तान उनको एंटरटेन करे। जाहिर है कि अब उन्होंने जो अर्लियर एजुकेशन उनकी फलस्तीन में हुई है और उनकी इंस्टीट्यूशन की तफसील उनकी क्रेडिबिलिटी उनकी रेटिंग वो की जा सकती है, तो मैंने ये सवाब भी बहुत बड़ा था, तो मैंने इस हवाले से जो पाकिस्तान मेडिकल डेंटल और डेंटल काउंसिल है उनको मैंने ये फिर उनको मैंने एडवाइस किया कि आप मेहरबानी करके कोशिश करें कि ये जो हमारे मेडिकल के जो स्टूडेंट्स हैं यानी फलस्तीनी गाजा के, उनको हम किसी तरीके से अकोमोडेट करें। तो मुझे ये खुशी है कि मुझे अभी हाउस में उनकी तरफ से मुझे ये एक खत मिला है पीएमडीसी की तरफ से, और वो ये लिख रहे हैं कि रेफरेंस टू हमारा लेटर जो है, आई एम डायरेक्टेड टू इन्फॉर्म दैट पाकिस्तान मेडिकल एंड डेंटल काउंसिल हैज परसूड द रिक्वेस्ट ऑफ पाकिस्तान फॉरेन ऑफिस एंड अप्रूव्ड द क्लिनिकल rotations for the Gaza students in PMDC recognized medical colleges and attached teaching hospitals in Pakistan as a special case. So alhamdulillah ye ab 20 aur 30 ke batches mein wo aayenge aur hum hamare jo yahan medical colleges recognized hain jo PMDC ke under control mein hain wo inshaallah unko jo baki unki taleem rehti hai wo unko inshaallah wahan milegi aur unki wo obviously hum ye bhi dekhenge ki degree kahan se milegi lekin ye ek bada humble hamari pakistan hone ke nate us wahan jo kuch ho raha hai ek humble contribution hai aur jaise maine urge kiya ki just chand roz pehle maine tweet bhi kiya tha ki humne 9th consignment alhamdulillah unki medical aid food wagaira ki wo bhi unko 9th consignment par bheji। I just wanted to share with my colleagues in the hall. Thank you very much. Honorable senator Zameer Bhumro saab wants to speak in connection with 5th July overthrown Zulfiqar Ali Bhutto government in 1977. Thank you sir very much. Sir sabko pata hai ki aaj 5th July hai aur 5th July ko Pakistan ke maujooda constitution mein jis federation of Pakistan ko banaya gaya hai uske bani Shahid Zulfiqar Ali Bhutto ki hukumat ko depose kiya gaya, कॉन्स्टिट्यूशन को एब्रोगेट किया गया, पार्लियामेंट को ख़त्म किया गया, मुल्क पर मार्शल्ला मुसलत किया गया और फेडरल निज़ाम ख़त्म करके मुल्क पर वहदानी तर्ज हुकूमत मुसलत किया गया। सर 1977 के बाद 22 महीने तक मुल्क के इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर को न सिर्फ कैद किया गया
लेकिन एक फार्सिकल ट्रायल के जरिए उसको फांसी दे दी गई, जिसको जुडिशल पार्लेंस में जुडिशल मर्डर कहा जाता है। और रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट में ये कहा गया कि दिस वाज नॉट अ फेयर ट्रायल, और जिसको ये कहा जा सकता है कि दिस वाज अ जुडिशल मर्डर। और उसी ईरा से पाकिस्तान के जो मौजूदा हालात हैं वो शुरू होते हैं। पार्लियामेंट को बाद में जो है वो फेटर किया गया 58(2)(b) के जरिए 1985 में, जो जनरल ज़िया ने 8th अमेंडमेंट लाई, पार्लियामेंट को कंटिन्यूसली फेटर किया गया। और शहीद बेनज़ीर भुट्टो की जदोजहद और प्रेसिडेंट आसिफ जरदारी की जदोजहद की वजह से पार्लियामेंट 2008 में अनफेटर की गई। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने तमाम अख्तियार पार्लियामेंट को वापस कर दिए 18th अमेंडमेंट के जरिए, और मुल्क से वहदानी तर्ज़ हुकूमत जो जनरल ज़िया और आने वाली बात की हुकूमत के दौरान कंटिन्यू रहा उसका मुकम्मल खात्मा कर दिया कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंट अवाम के साथ रहती है और मुल्क में वहदानी तर्ज़ हुकूमत को कभी कबूल नहीं करती। आज भी मुल्क के जो मसाइल हैं वो वहदानी तर्ज़ हुकूमत और पार्लियामेंट के कमज़ोर होने की वजह से हैं। और हमने जो जदोजहद शुरू की थी 77 में जनरल ज़िया के डिक्टेटरशिप के खिलाफ, वही जदोजहद आज तक जारी है। आज भी पार्लियामेंट फेटर है क्योंकि उससे 2/3 मेजॉरिटी छीन ली गई है। हम फिर भी 2013 की पार्लियामेंट के साथ रहे, हम 2018 की पार्लियामेंट के साथ रहे, उसको डिसॉल्व नहीं होने दिया। और हम आज के दिन, ये आज का दिन मुल्क की तारीख में हम शहीद ज़ुल्कार अली भुट्टो को, शहीद बेनज़ीर भुट्टो को खराज अकीदत पेश करते हैं कि ये दो जो मुल्क के अजीम किरदार हैं, जो अजीम लीडर हैं, उनकी वजह से आज की जमहूरियत चल रही है। आज अवाम के जो हकूक हैं थोड़े बहुत जो आज तक जो है वो महफूज हैं, वो उनकी कुर्बानियों की वजह से हैं। और हम कंटिन्यू जो है वो इस जमहूरियत को आगे बढ़ाते रहेंगे, अवाम के हकूक के साथ रहेंगे, पार्लियामेंट के साथ रहेंगे। और पार्लियामेंट के अख्तियारात में अगर किसी और इदारे ने जो है मुदाखलत की कोशिश की है तो हमने उसको नहीं माना है, उसकी मुज़म्मत की है। तो आज का जो डे है वो ब्लैक डे है, और इस डे पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पाकिस्तान में जमहूरियत और अवाम के हकूक पर जो डाका डाला गया उसको कंडेम करती है, और मुल्क में जमहूरियत और पार्लियामेंट की बालादस्ती के लिए हमेशा काम करती रहेगी। थैंक यू मिस्टर चेयरमैन। अमल से 11 साल आमिरत ने मुल्क पर कब्जा किया, लाखों सियासी कारकुनों को फटके मारे, कोड़े मारे, सैकड़ों सियासी कारकुनों को फांसियाँ दी। उससे सबसे बढ़कर उन्होंने मुल्क कायदे अवाम शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी के तख्ते पर पहुँचाया बेगुनाह झूठे केस में, जिसकी आज 45 ईयर्स के बाद सुप्रीम कोर्ट ने उसको झूठा करार दिया। उस अमल को मैं उसकी सख्त मदम्मत करता हूँ, और शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को, शहीद कायद इमाम जनाब ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को खराज अकीदत पेश करता हूँ, और आमिरत की सख्त मदम्मत करता हूँ। थैंक यू सर, थैंक यू चेयरमैन सर। पाँच जुलाई 1977 को पाकिस्तान की तारीख का स्याह तरीन दिन डिक्लेयर करें। थैंक यू। एनीबडी एल्स वांट्स टू स्पीक ऑन दिस सब्जेक्ट? आप बोलेंगे? इस सब्जेक्ट पे और तो कोई बात नहीं करना चाहिए। ये 5 जुलाई पे ठीक है, आप बोले। थैंक यू चेयरमैन साहब। क्या हुआ था और उसके बाद पीपल्स पार्टी ने तो बहुत कुछ सीखा, लेकिन मैं दूसरी पार्टी से भी कहता हूं कि 5 जुलाई के इस वाकये के बाद तमाम सियासी पार्टियों को मिलजुल कर
इस बात को सोचना चाहिए कि जो बातें माजी में हुई थी वो आइंदा ना हो। हमने तो वो सारी चीज़ें अमली तौर पर कर दिखाई हैं। ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को शहीद कर दिया गया, लेकिन ज़ियाउल हक़ की मौजूदगी में मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहबा पाकिस्तान आई और उन्होंने पाकिस्तान में उनका ज़बरदस्त एक शानदार इस्तकबाल हुआ, लेकिन उन्होंने कोई एहतजाज नहीं किया, बल्कि उन्होंने कहा इलेक्शन कराओ। हालांकि लोगों ने कहा कि ये बेनज़ीर को क्या हो गया है कि ज़ियाउल हक़ से जाकर वो हलफ लेंगी, लेकिन मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो एक ऐसी लीडर थी जो दीवार के पीछे भी देखती थी और वो शहीद भुट्टो ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की बेटी थी। उसके बाद मैं सिर्फ इसलिए बताना चाहता हूँ कि अपोजिशन थोड़ा सा जज्बात में मामलात को किसी और तरफ ले जाना चाहती है या किसी और के इशारे पर काम करना चाहती है। देखिए, किसी के इशारे पर काम करने की ज़रूरत नहीं है। पॉलिटिकल लोग पॉलिटिकल होने चाहिए, उनको आपस में यकजहती का मुजाहरा करना चाहिए। नहीं, कई दफ़ा यहाँ भी शेर पढ़े गए और पूरे ऐवान को कह दिया गया कि यहाँ तो किसी को शेर और शायरी से दिलचस्पी नहीं है। तो है। मिसाल जैसे हमारे कायदे इस्तेक़लाब साहब बोल रहे थे कि ये हवा चली है, ये सबको उड़ा के ले जाएगी, ये किसके इशारे पर बातें कर रहा है, ये कौन इनको? आप शेर में जवाब दें। मैं शेर में भी जवाब दे दूंगा। है कवाकब कुछ नजर आते हैं, कुछ देते हैं ये बाजीगर धोखा खुला, ये इसका जवाब है। मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ, उसके बाद मोहतरमा भुट्टो साहबा ने, शहीद रानी ने इन तमाम तर हालात में इलेक्शन में हिस्सा लिया और इलेक्शन में भी उनको महदूद किया गया। जो अवामी ताकत थी उसके बाद उसके मुताबिक उनको मैंडेट नहीं दिया गया, लेकिन फिर भी हमने कबूल किया और हमारी हुकूमत सिर्फ 18 माह चली और उसको भी ख़त्म कर दिया गया। सबको पता है कि एक मसनूई IGI बनाई गई और उस IGI में पीपल्स पार्टी को दबाने की कोशिश की गई, लेकिन हमने उसको भी तस्लीम किया और हम आगे बढ़ते रहे। हमारे सदर पाकिस्तान आसिफ अली ज़रदारी को हमने तो अपनी जो इंतहाई मुखालिफ जमात थी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, जिसने हमारे सदर पाकिस्तान को थाने में ज़बान काटने की कोशिश की, हमने फिर भी बीच में मदाखलत ना करें, मैं बहुत दिनों से सुन रहा हूँ आपकी, हमने फिर भी सब्र किया और हमने चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी पर साइन किया और उसके मुताबिक हम आज तक चल रहे हैं। मैं अभी भी अपनी अपोजिशन के लोगों से कहता हूँ कि देखिए, ऐसा ना हो कि आपके हाथ में भी कुछ ना आए और सियासी लोग मारे जाएं और कोई ऐसी साजिश का शिकार ना हो जिसकी आप तलाश में हैं। हमें 5 जुलाई के वाकयात से सीखना चाहिए और इन बातों को सीखते हुए आगे पाकिस्तान के बेहतर मुस्तकबिल के लिए बात करनी चाहिए। थैंक यू वेरी मच।